कीमत है वो है करीब करीब 28,000 रुपए। जी हाँ गाइज, 28,000 रुपए की टॉय कार। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका रिव्यू देखेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसा ये प्रोडक्ट है, ताकि आपको पता चल सके कि आपको ऐसी किसी चीज के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं। तो कहाँ ढूंढोगे शहर में धीरा, Don't waste your time, अब सुन लो तुम मेरी बात। कहाँ ढूंढोगे शहर में धीरा, जब सारी दुनिया